Hi everyone, so now we'll be starting with forensic medicine. So we will be doing the important questions which come in the professional examination. So it will be not a detailed video, but it will contain every question asked. So first of all, classification of mechanical injury. So there are three type of trauma: blunt force, sharp force, and weapon with pointed end. So in blunt force, we remember the types by A, B, C, D, L. So from A we have abrasion, then contusion. From A we have abrasion, B we have blunt force, C we have contusion, D we have dislocation and fracture, L we have laceration. Then in sharp we have two things which we remember by S, I, C. From I we have incision, and from C we have chop wound. Incision is by light cutting weapon, and chop wound is by heavy cutting weapon, and then we have pointed end, it causes a stab wound. So the question is only based on classification of mechanical injury. About that is all the conceptual part. You should know what is abrasion and what are all these things. After that, the question which comes is patterned abrasion. So patterned abrasion ko imprint abrasion bhi bolte hain. So what does abrasion means? It means injury to the epithelium. Now that can be perpendicular or parallel. If the force is parallel, it will create a graze wound. But if it is perpendicular, it can create a patterned abrasion. So we will see the pattern of the weapon imprinted on the skin area. The example is the tire mark, ligature mark, which is seen in the diagram below. So what is the MLI of abrasion? We can find the direction of force, and we can find the aging of abrasion based on the healing pattern. So in the direction of force, if the direction is like this, the epithelium will accumulate at the tail end, which is known as epithelial tag or heaping of epithelium. And by the color, we can tell the age of the wound. It heals within 1 week, and during this 1 week, it changes color. So in between we have RB reddish brown, uske upar red or raw, niche brown or black. This is less than half day, then this is half to 1 day, then 2 to 3, 4 to 5, 6 to 7. So it is easy to remember. So this we need to remember the color of the abrasion. After that we have contusion or bruise. So in this, what happens that after a blunt force, the blood vessels rupture, which result in accumulation of blood under the skin. It is not an epidermis, it is below the epidermis. So in abrasion there was injury to epidermis, here it is below the epidermis and the blood accumulates. So the question is an ectopic bruise. It is a special type of bruise, also known as migratory bruise. So it is said when a bruise developed at another site other than the site of impact. So we can do it by example like black eye. So impact is in the frontal region, but the contusion is seen in the periorbital region. Similarly, there is a Bethel sign where the fracture is in middle cranial fossa, but the contusion is seen in the post-auricular region at the mastoid area. Then in the pattern bruise, it suggests the pattern of the weapon. It is a six penny bruise. So it is when a person is throttled or there is manual strangulation. The bruise is due to pressure of fingerprints. It is also seen in battered baby syndrome. Then there is butterfly bruise. It looks like wings of a butterfly. It is seen due to skin pinching in battered baby syndrome or child abuse. Okay, so after that we have artificial bruise. So it is produced by application of three things which we remember by PCM, plumbago, calotropis or marking mat. Okay, after that what's the next question? Okay, so next question is hesitation cut or intentional cut or tentative cut or feeler stroke. So when a person is about to commit suicide, so they are under intense anxiety and emotional stress. So they initially make multiple superficial cuts and then later one deep cut which damages the underlying vessel and they die. The features is there will be multiple cuts. They will be superficial, linear, parallel cuts.
seen in accessible part of body, and this suggests a suicidal tendency. Okay, so then there are stab wounds, which we saw are with pointed ends. They can be punctured, penetrating, or perforating. Okay, then there are defense wounds. They are caused due to result of defending. If the weapon is grasped while defending, so agar pakda, to palmar surface of first web space is most commonly affected. This is known as active defense injury. And if the person tries to protect, तो जो अल्नर मार्जिन ऑफ फोर आर्म है इट इज़ मोस्ट कॉमनली अफेक्टेड. इट इज़ नोन एज पैसिव डिफेंस इंजरी. सो इट इज़ डायग्नोस्टिक टू होमिसाइड, लेकिन मैंडेटरी नहीं है. दे कैन बी एबसेंट इफ द पेशेंट इज अटैक फ्रॉम बिहाइंड, इज अनकॉन्शियस और अस्लीप. ओके, सो आफ्टर दैट वी हैव रीजनल इंजरी. सो इन रीजनल इंजरी वी हैव स्कल फ्रैक्चर्स. So in skull fracture, the question come on classification, which we remember by the mnemonic. First communication done is GPS. First communication done is GPS. So from first we have fissure fracture. So it is a thin linear fracture line seen on skull wall, most common type of fracture, and they are only seen in autopsy. Then from communication we have comminuted fracture, also known as spider web fracture. इट इज़ ड्यू टू रिपीटेड ब्लोज विद हैवी फोर्स. तो हमें मल्टीपल फ्रैक्चर लाइन्स दिखती है विच इंटरसेक्ट विद ईच अदर, तो डिस्प्लेसमेंट भी दिख सकती है. देन फ्रॉम डन वी हैव डिप्रेस्ड फ्रैक्चर. इट इज़ कॉज बाय हैवी वेपन विद अ स्मॉल स्ट्राइकिंग सर्फेस, एंड वी कैन ऑल्सो सी द पैटर्न ऑफ द इम्पैक्ट ऑन दिस. दैट्स व्हाई इट इज़ नोन अ सिग्नेचर फ्रैक्चर और फ्रैक्चर एल ए सिग्नेचर. एंड इट कैन ऑल्सो कॉज सेरिब्रल इंजरी. Treatment is surgery. We lift the fractured segment and repair the dura if needed. Then we have GPS. So from G we have gutter fracture, which is caused by oblique bullet traveling tangentially to the skull like this, and it is also called as glancing bullet. It bullet does not enter the skull, it just grooves the skull. Then from P we have Pons fracture. Pons fracture is seen in children or infant as they have elastic skull. So what happens, because their bone is very elastic and pliable, the blow causes a dent in the skull. Therefore it is known as indented fracture or ping pong ball fracture. Then from S we have sutural fracture. So here sutural separation is seen. It is also known as diastatic fracture. So this was a mnemonic. First communication done is GPS. Then we have skull base fracture. The first one is ring fracture. It is associated with fall from height. So the force will be transmitted from leg to vertebral column to base of skull. So fracture can be seen in any of them or all of them. Fracture line is seen around the foramen magnum like a ring. That's why it is called a ring fracture. Then we have motor cyclist fracture or hinge fracture. So it is seen when the impact is from the side of head. The fracture line will start from one side and it will go to other side. So the skull base is divided into two part. It is commonly seen in motorcyclist rider, and the fracture line is along the it divides the skull into two parts. It is of three types. Type 1, in type 1 is the fracture line is along the middle cranial fossa. In type 2, fracture line traverses the skull base, and in type 3, So type 1 क्या है? Type 1 में middle cranial fossa ऐसे करके cover हो रहा है. Type 2 में क्या हो रहा है? पूरा skull base traverse हो रहा है. और type 3 is towards the anterior side. तो ऐसे करके तीन तरह के हमारे मोटरसाइकिलिस्ट फ्रैक्चर होते हैं. ओके, आफ्टर दैट वी हैव रीजनल इंजरी. इन दैट वी सी इंट्राक्रेनियल हेमरेज. सो इंट्राक्रेनियल हेमरेज इज ऑफ थ्री टाइप्स. इट कैन बी इन एपिड्यूरल स्पेस, इट कैन बी सबड्यूरल और सब एरेक्नॉइड. इन एपिड्यूरल स्पेस द कॉज इज मिडल मेनिंजियल आर्टरी. इन सब ड्यूरल स्पेस इट इज bridging veins, and in sub arachnoid space it is circle of villus. So first of all we have middle meningeal artery, then bridging vein,
then circle of Willis. So we'll remember it by MBC. Okay, MBC. So in extradural hemorrhage, the question comes on lucid interval. So lucid interval is the period of consciousness between two unconsciousness state. So if the patient what happens if the patient is discharged in this conscious state, and if he does any crime, he is liable to be punished. But if he dies after going home, so the doctor can be prosecuted for death due to medical negligence under 304A IPC. So we will do a separate video on all IPCs and differences. Right now, just remember it is 304A IPC. Then a person can write a valid will and give a valid evidence during this lucid interval stage. It is more commonly seen in extradural hemorrhage than in subdural hemorrhage. So after that, the differences between EDH and heat hematoma. EDH occurs due to a coup injury. Heat hematoma occurs due to burn. EDH is unilateral, heat hematoma is bilateral. EDH is reddish in color, heat hematoma is chocolate brown hematoma with honeycomb appearance. Okay, so after that, the question comes on coup and counter coup injury. It can be seen in any viscera, brain, heart or lung. It occurs due to blow from side of skull or due to fall, mostly seen in a mobile head. Injury at the site of impact is known as coup injury, and opposite to the site of impact is counter coup injury. And the theory which explains this is truck hoop theory. It is based on the vacuum theory, which says that due to an impact, there is creation of vacuum on the opposite side of skull, which is responsible for hemorrhage on the same side. After this, we have forensic ballistics. So first of all, the question comes on classification of firearm. So it can be classified based on barrels. It can be single, double, triple or multi-barreled. It can be classified based on loading. It can be breech loading or muzzle loading. Then based on action, it can be lever action or lever action, bolt action or pump action, so LBP. Based on the number of shot, it can be single shot or revolver, which is repetitive shot. It can be pistol, semi-automatic or automatic. And based on the inner surface of firearm, this is the most important classification. It can be a rifle or smooth bore, which is also known as a shotgun. So we need to do the difference between them. In the rifle, what happens, there is spiral grooving, which starts from the breech till the muzzle. It is called as rifling, and smooth is the smooth one. In the rifle, the bullets are made from lead, and in shotgun, lead shots or lead pellets are used. In rifle, when the bullet comes to the grooving, it will spin the bullet, and which will give the gyroscopic effect, which increases the range and stability. And in completely smooth, the narrowing of barrel is called choking, which decreases the dispersion and increases the range. So this is about the classification of firearm. After that, we need to do this diagram of cartridge. First of all, shotgun. So sabse upar sabse niche se hum shuru karenge. To kya aata hai sabse niche? Primer, then we have gunpowder, then we have wad, then we have lead shots. To sabse pehle primer kya aata hai? Primer bahut hi impact sensitive aur inflammable hota hai. To jab bhi is pe impact aayega, to ye इसमें फ्लेम लग जाएगी जो कि गन पाउडर को एक्सप्लोड करेगा और लेड शॉट्स विल मूव अवे. और उसके बाद क्या गन पाउडर है, तो गन पाउडर अलग अलग तरह के होते हैं जो हम बाद में करेंगे. सबसे पहले वॉड, तो वॉड कैन बी ऑफ प्लास्टिक जेल्ट और कोर. ये लेड शॉट्स को गन पाउडर से सेपरेट करता है, एयर को सील करता है, एक्ट्स लाइक अ पिस्टन एंड अ लुब्रिकेंट. तो अब हम आते हैं गन पाउडर पे. तो सबसे पहले है ब्लैक गन पाउडर, जिसमें KCS होता है, तो पोटेशियम नाइट्रेट सबसे ज़्यादा, चारकोल और फिर सल्फर सबसे कम. इसमें स्मोक ज़्यादा होती है, पावर कम होती है, तो इसलिए फिर स्मोकलेस बनाया गया, जिसमें तीन चीज़ें जो N से शुरू होती हैं, ठीक है. उसके बाद एक C से और बाकी दो G से.
उसके बाद है एल यू, तो इसमें हम याद करते हैं कगलू, ठीक है। तो पहले एन लिखना है तो सब में एन आएगा, फिर एक में सी, दो में जी, तो दो में जी है तो एल यू, ठीक है, कगलू। तो नाइट्रोसेल्युलोस, नाइट्रोग्लिसरीन, नाइट्रोगुआनिडीन। तो अगर ए सिर्फ पहले वाला यूज़ कर रहा है तो सिंगल बेस, दो यूज़ कर रहा है तो डबल बेस, तीनों यूज़ कर रहा है तो ट्रिपल बेस। इसमें स्मोक कम प्रोड्यूस होती है। उसके बाद आता है सेमी स्मोकलेस, जिसमें पहले वाला 80% यूज़ होता है और स्मोकलेस वाला 20% यूज़ होता है। तो बेस्ड ऑन फाइननेस हम गन पाउडर को डिवाइड करते हैं एफ जी, फिर एफ़ बढ़ाते रहेंगे, जितनी फाइननेस बढ़ती रहेगी तो जितनी फाइननेस बढ़ेगी उतनी पावर बढ़ेगी। तो ये हो गया हमारा गन पाउडर। तो आखिरी चीज़ वो प्राइमर। तो प्राइमर में बहुत सारी चीज़ें हैं, तो सारी याद कर सकते हैं विद निमोनिक ब्लास्ट, लेकिन अगर कोई एक याद करनी है वी कैन रिमेंबर लेड परोक्साइड। सो नेक्स्ट टॉपिक है एंट्री वुंड। तो एंट्री वुंड के पार्ट क्या होते हैं, तो सबसे पहले तो अगर हम यहाँ से देखें कि मतलब हमें क्या याद रखना है, तो सबसे अंदर ग्रीस कॉलर होता है। तो ग्रीस कॉलर कब आता है कि जो बुलेट के आसपास ग्रीस होती है वो वुंड के मार्जिन पे डिपॉजिट हो जाता है। उसके बाहर एब्रेजन कॉलर है। एब्रेजन कॉलर क्या है कि जो बुलेट है क्योंकि वो स्पिन होके आ रही है तो फ्रिक्शन होता है स्पिनिंग बुलेट और स्किन के बीच में, उसकी वजह से एब्रेजन हो जाती है। फिर है एंट्री वुंड ऑफ बुलेट, तो सबसे पहले ग्रीस होगा और फिर एब्रेजन कॉलर होगा। तो वही है इधर एब्रेजन कॉलर और ग्रीस कॉलर, ये बुलेट की वजह से। इसके बाहर बर्न्स होंगी जो कि बुलेट की फ्लेम की वजह से है, फिर ब्लैकनिंग होगी और टैटूइंग होगी। तो ये होता है एंट्री वुंड के पार्ट्स। तो अगर हमें अब इसकी रेंज देखनी है, तो जो रेंज है हम सिर्फ राइफल की याद कर सकते हैं। तो जो फ्लेम की रेंज है वो 7 सेंटीमीटर तक होती है, मतलब अगर जो बुलेट है वो 7 सेंटीमीटर से चलाई गई है तो हमें ये बर्न्स, ब्लैकनिंग, बर्न्स दिखेंगे। स्मोक की 30 सेंटीमीटर है, तो अगर 30 सेंटीमीटर तक आई है तो हमें ब्लैकनिंग दिखेगी। और गन पाउडर की 60 to 90 सेंटीमीटर है, तो अगर वहाँ से आ रही है तो हमें टैटूइंग दिखेगी। तो यही डिफरेंस होता है कॉन्टेक्ट, मतलब जो हमारे नियर है, कॉन्टेक्ट वुंड है, डिस्टेंस है, इंटरमीडिएट वुंड है, तो इनमें डिफरेंस इन्हीं के बेस पर आता है। तो इसका हम जो डिफरेंसेस वाली वीडियो है उसमें डिटेल डिफरेंस देखेंगे। सो अभी हमें सिर्फ क्या करना है, डिफरेंस बिटवीन एंट्री एंड एग्जिट वुंड। तो एंट्री वुंड के जो मार्जिनस है वो इन्वर्टेड होंगे, एग्जिट के इवर्टेड होंगे। एंट्री छोटा, एग्जिट बड़ा। एंट्री वुंड में मतलब कॉन्टेक्ट शॉर्ट वुंड में एंट्री विल बी लार्जर बिकॉज इट इज सिलेट वुंड, अपार्ट फ्रॉम इट इट इज़ ऑलवेज स्मॉलर एंड द ब्लीडिंग एंड टिश्यू परफ्यूजन इज मोर विद द एग्जिट वुंड। द फ्लेम, स्मोक, गन पाउडर, दे आर ओनली सीन एट द एंट्री वुंड एंड एब्रेजन कॉलर, ग्रीस कॉलर, दे आर ऑल ओनली फाउंड एट एंट्री वुंड एंड दैट्स ऑल अबाउट डिफरेंस बिटवीन एंट्री एंड एग्जिट वुंड। So after that we'll go to another chapter which is explosion, injury and scar. So in pro of none question is asked till now from this, so I will leave this. The difference is asked between scars and burns, so that we'll do in the difference wali video. Then in thermal injury we have nothing to do right now, but we need to do the classification of burns. So first of all the commonly used classification are De Pitrin classification and Wilson's classifications. Wilson's classification mein there are 4 degrees and De Pitrin mein there are 6 degrees. So in Wilson classification the first degree is epidermal burn, second is dermoepidermal burn and third is deep burn and fourth is complete charring of tissue. Then how do we estimate the total body surface area? So there is rule of 9 or rule of Boulez. So we different body parts are given different percentage.
So like the head and neck together is 9%. Then for front of chest it is 9%, back of chest it is 9%. Then for front of abdomen it is 9%, back of abdomen it is 9%. For upper limb, front of full upper limb is 9%, back is 9%. Full one upper limb is 9%, it is 9%. Full lower limb is 9%, front and back. And then another is also 9% front and back, and 1% comes to genitalia and perineum. From in children there is some modification, which is the head and neck is given 18% and each lower limb is 13.5%. So this is the only modification. Remaining body parts are same as adults. Nowadays for children, Lund and Browder's chart is used. Differences we'll do in the differences wali video. Then the next question is heat stiffening. So heat stiffening is also called as pugilistic attitude, boxer's attitude, fencer's attitude or defense attitude. So when the muscles are exposed to heat more than 65 degrees Celsius, all the proteins undergo coagulation, which will result in stiffening of the muscle. So it looks like a boxer, so it is called boxer's attitude, and it can be mistaken for rigor mortis. In electrical injury, we have two types of electrical injury. We need to do Joule burn. So Joule burn is a low voltage with tight contact to skin. So what happens, the electricity will pass from conductor to skin because there is tight contact. So in skin, this electrical energy will convert to heat energy. So there will be generation to heat, and this heat will result in the burn. That's why it is known as endogenous burn. So appearance will be centrally depressed floor. So it is a compressed blister and surrounded by pale peripherally raised margins. So what happens, that because of the metallic conductor, the current is passing into the skin, so there will be deposition of metallic ions in the entry wound, which is known as metallization of entry wound. And if the metallic ion deposit into subcutaneous tissue, it is known as current pulse. Then there are lightning injuries. Lightning injuries cause filigree burns, which are also known as lightning burns. So they have four different names: fawning, arborescent markings, Lichtenberg markings, coronagraphic markings. So they are pink erythematous branching markings on the skin, which is known as fawning pattern. It is seen up to 24 hours and it should be differentiated from the marbling. These burns are erythematous pink and they do not follow the vessel wall, which is contradictory to the marbling, which is green and follow the vessel wall. But the mechanism is electrical discharge and hemoglobin staining and all. MLI is accidental injury. Then we have trench foot. So trench foot is due to moist cold and prolonged immersion. It is seen in soldiers during warfare times or sailors. They can develop necrosis and gangrene, seen around 5 to 8 degrees Celsius. If it involves hand, it is known as trench hand. Then we have transportation injuries. In transportation injuries, so what are the impact injuries? So first of all, the first impact of the person will be with the vehicles. It is known as the first impact. Then the person will fall on the bonnet of the windshield. It will be the second impact. Then the person will fall on ground. It will be the third impact. So we need to remember these three impacts. Apart from it, the question comes on the question comes on whiplash injury. So whiplash injury is due to violent shaking of neck. So because of acceleration and deceleration, there is hyperflexion and hyperextension of neck. So it can be either acceleration injury or deceleration injury. So no fracture is seen on postmortem. There is contusion of soft tissue in the cervical spine, mostly at anterior longitudinal ligament. There is also contusion of spinal cord, but there is no fracture. And there can be fracture of cervical vertebrae.
So hinge fracture we already saw. Then that was all about traumatology. So we'll do the next chapter in the next video. Next topic is inquest. So inquest is inquiry into the cause of unnatural death. So there are two type of inquest, police and magistrate. The police inquest come under 174 CRPC and magistrate come under 176 CRPC. And the most common inquest is police inquest in India. So what happens in police inquest, the minimum rank for conducting this inquest is senior head constable. Police constable cannot conduct inquest, only senior head constable can do. So what is the procedure? If there is a murder in a place, information reaches the police station to the inquest officer. Then he will reach the crime scene of crime. Then he or she conducts inquiry along with the local witness, who are known as the panchas. After completion of inquiry, the police will prepare the report, which is known as panchanama, which is forwarded to magistrate, and the inquest officer will decide whether the dead body has to be forwarded for autopsy or not. Then magistrate inquest, it is of two. Magistrate can be judicial or executive. Judicial is appointed by High Court, executive is appointed by a state government and is known as district magistrate. District magistrate, judicial is superior to executive and magistrate inquest is superior to police inquest. So the judicial one conducts inquest in custodial death or rape, executive one does in dowry death, suicide or exhumation. So what is dowry death? It is death of a married female within 7 years of marriage under suspicious circumstances. So next is witness. So witness two tarah ka aata hai, common witness ya expert witness. So common witness kya aata hai ki jisne apne khud ke senses se ek fact ko perceive kiya. So wo eye witness ho sakta hai jisne dekha, hearsay witness ho sakta hai. ये हियर से वाला इंडिया में वैलिड नहीं है. तो ये जो कॉमन विटनेस है या कोई ओपिनियन नहीं दे सकता, ये सिर्फ जो उसने परसीव किया उसका एविडेंस दे सकता है. और कोई भी पर्सन इरिस्पेक्टिव ऑफ एज और सेक्स इंक्लूडिंग इनसेन पर्सन कैन बी कॉमन विटनेस. ये एक कंडीशन है कि उसे क्वेश्चन समझ आने चाहिए. और कॉमन विटनेस में फर्स्ट हैंड नॉलेज रूल इज़ एप्लीकेबल. और वो वॉलंटियरिंग ऑफ स्टेटमेंट नहीं कर सकता. एक्सपर्ट विटनेस वो है जिसको कोई भी ट्रेनिंग, स्किल, नॉलेज, एक्सपीरियंस एक पर्टिकुलर फील्ड में. ये फिंगर बेस प्रिंट एक्सपर्ट हो सकता है, बोम ब्लास्ट एक्सपर्ट हो सकता है. ये ओपिनियन या कंक्लूजन एक्सप्रेस कर सकता है और इनमें फर्स्ट हैंड नॉलेज रूल एप्लीकेबल नहीं है. एंड दे कैन डू वॉलंटियरिंग ऑफ स्टेटमेंट. उसके बाद है सम्मन. सम्मन को सपीना भी बोलते हैं. सपीना मीन्स अंडर पेनल्टी. सम्मन एक रिटर्न डॉक्यूमेंट है जो कोर्ट इशू करता है, विच कंपेल द अटेंडेंस ऑफ अ विटनेस एट अ पर्टिकुलर डेट एंड टाइम, ताकि वो एविडेंस दे पाए. एंड इट अंडर पेनल्टी का मतलब है कि अगर वो नहीं आते तो दे कैन बी पेनलाइज. दो तरह के सम्मन होते हैं. तो सबसे पहले सपीना एट टेस्टिफिकेंडम, जिसमें विटनेस कोर्ट में आता है एविडेंस देने के लिए. और दूसरा है ड्यूकस टिकम, जिसमें डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस करना पड़ता है. प्रायोरिटी क्या है? हायर कोर्ट की ज़्यादा है, क्रिमिनल कोर्ट की ज़्यादा है सिविल से. नेक्स्ट टॉपिक है कंडक्ट मनी, जैसे डाइट मनी भी बोलते हैं. तो ये मनी विटनेस को दी जाती है टू मीट द एक्सपेंसिव फॉर अटेंडिंग द कोर्ट. तो सिविल केसेस में मनी जब वो आता है कोर्ट में, मतलब जब वो सम्मन अपना सर्व करता है तभी दे दी जाती है. अमाउंट कोर्ट डिसाइड करती है और पार्टी को पे करना पड़ता है. क्रिमिनल केस में सिर्फ एक्सपर्ट विटनेस को डायरेक्ट मनी देती है, मिलती है फॉर ट्रेवलिंग अलाउंसेस. देन वी हैव डाइंग डिक्लेरेशन, जो कि 32 IEA में दी गई है. तो ये रिटर्न या ऑरल स्टेटमेंट है जो कि एक डाइंग पर्सन मतलब या तो लिखता है या बोलता है रिलेटेड टू द क्राइम. हियर से विटनेस है ये. प्रिलिमिनरीज क्या है कि डॉक्टर को सर्टिफाई करना पड़ता है कॉम्पस मेंटिस, जिसका मतलब है कि पर्सन पूरी रिकॉर्डिंग में और उसकी शुरुआत में कॉम्पोज माइंड में था. विक्टिम, मजिस्ट्रेट, पुलिस, डॉक्टर, पब्लिक कोई भी रिकॉर्ड कर सकता है. और जो रिकॉर्डिंग है दो विटनेस होनी चाहिए, लेकिन वैलिडिटी डिक्रीज इन अबव ऑर्डर.
प्रोसीजर क्या है, इसमें ओथ नहीं चाहिए, लीडिंग क्वेश्चंस नहीं होते, वर्ड बाय वर्ड रिकॉर्ड करना होता है। लेकिन अगर विक्टिम कॉम्पो स्टेट में नहीं है और वो सर्वाइव करता है या फिर इन सर्वाइव करता है तो वो इनवैलिड होती है, लेकिन इनकम्प्लीट डाइंग डिक्लेरेशन भी वैलिड होती है। नेक्स्ट इज लीगल सेक्शन इन विच वी विल हैव अ होल वीडियो। तो दस द क्वेश्चन इज ऑन जुवेनाइल। तो जुवेनाइल क्या होता है, कोई भी पर्सन 18 ईयर से कम की एज का इरिस्पेक्टिव ऑफ सेक्स। तो इसमें दो चीज़ें आती है, एक तो उसकी प्रोटेक्शन का और एक उसकी पनिशमेंट का। तो जो जुवेनाइल जस्टिस एक्ट है, तो प्रोटेक्शन में क्या है कि अगर कोई केस है ऑफ क्रुएलिटी अगेंस्ट चिल्ड्रन, जैसे कि फिजिकल अब्यूज़ या फिर चाइल्ड एम्प्लॉयमेंट वगैरह, तो उसमें चाइल्ड को केयर और प्रोटेक्शन दी जाती है। और अगर कोई ऑफेंस किया है 18 साल से कम के चाइल्ड ने, तो दे आर हैंडल्ड बाय जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड, जिसमें एक तो फर्स्ट क्लास जुडिशियल मजिस्ट्रेट होता है, फिर दो सोशल वर्कर होता है जिनमें से एक फीमेल होनी चाहिए, और ये दोनों बनाते हैं हमारे जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड। तो तीसरे में मेंबर्स आते हैं। तो ये इसमें काउंसलिंग हो सकती है, ग्रुप काउंसलिंग हो सकती है, कम्युनिटी सर्विस हो सकती है, फाइन दिया जा सकता है, रिलीज कर सकते हैं प्रोबेशन या फिर स्पेशल होम में भेज सकते हैं, लेकिन लाइफ इम्प्रिजनमेंट की पनिशमेंट नहीं दी जाती। तीन तरह के ऑफेंस हो जाए, पेटी, सीरियस और हीनियस। पेटी में 3 साल से कम की पनिशमेंट होती है, हीनियस में 7 ईयर से ज़्यादा की होती है, सीरियस में बीच की होती है। तो उसके बाद है मेडिकल जुरिस्प्रूडेंस। तो उसमें पहला क्वेश्चन है इनफेमस कंडक्ट। तो इनफेमस कंडक्ट क्या आता है, अगर डॉक्टर ने कोई अनएथिकल काम किया तो उसको इनफेमस कंडक्ट या प्रोफेशनल मिसकंडक्ट बोलते हैं। तो इसमें मतलब काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं विच वी रिमेंबर बाय ABCDEFG, और ए में सेक्स ए। तो उसमें क्या क्या आता है हमारा, अबॉर्शन, एसोसिएशन, एडवर्टाइजमेंट, एल्कोहल एडिक्शन और अडल्ट्री, बी से ब्राइबरी, सी से कवरिंग, डी से डाइकोटमी, ई से यूथनेशिया, एक्टिव यूथनेशिया, और एफ से फॉल्स सर्टिफिकेट, जी से गिफ्ट्स। तो होता क्या है कि अगर कुछ ऐसा होता है तो स्टेट मेडिकल काउंसिल पनिश कर सकती है। तो सबसे पहले जो कंप्लेंट है वो SMC में जाएगी, वो एक कमेटी ऑफ डॉक्टर्स बनाएंगे जो कि डिसाइड करेंगे एक्ट एथिकल था या अनएथिकल। अगर अनएथिकल है तो वो पनिशमेंट देते हैं, इनिशियली वार्निंग देते हैं, या फिर पीनल इरेजर भी दे सकते हैं। पीनल इरेजर कैन बी टेम्प्ररी या फिर परमानेंट। तो अगर डॉक्टर कन्विंस नहीं है तो वो अपील कर सकता है टू सेंट्रल हेल्थ मिनिस्ट्री। देन वी हैव प्रिविलेज्ड कम्युनिकेशन, जो कि प्रोफेशनल सीक्रेसी की एक्सेप्शन है। इसमें क्या आता है कि जब पेशेंट की इन्फॉर्मेशन को डिस्क्लोज करना पड़े इवन विदाउट द कॉन्सेंट, ये इसमें क्या आता है, 3 चीज़ें हैं, या तो कम्युनिटी का इंटरेस्ट, या पेशेंट का इंटरेस्ट, या फिर इन कोर्ट ऑफ लॉ। कम्युनिटी का इंटरेस्ट क्या, अगर कोई नोटिफाइबल डिसीज़ है, कोई क्राइम किया है, कोई इन्फेक्शियस डिसीज़ है, वेनरल डिसीज़ है, या कोई एम्प्लॉय है किसी जगह का जहाँ पे वो डेंजरस हो सकता है। इन द इंटरेस्ट ऑफ पेशेंट, अगर उसे सुसाइडल टेंडेंसी है। इन द कोर्ट ऑफ लॉ, अगर कोई मेडिकल नेग्लिजेंस का केस है। तो देन वी हैव कॉन्सेंट। तो कॉन्सेंट किधर दी गई है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट सेक्शन 13। तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट सेक्शन 13 कॉन्सेंट क्या है, APC, एग्रीमेंट परमिशन कंप्लायंस। एग्रीमेंट परमिशन कंप्लायंस, एक्सप्रेस्ड कंसेंट हो सकती है जो कि ओरली या रिटन दी जाती है, इम्प्लाइड कंसेंट हो सकती है किसी जेस्चर या एक्ट से दी गई, ओपन या ब्लैंकेट कंसेंट हो सकती है, मतलब हर एक प्रोसीजर या स्टेप का कंसेंट एडमिशन पे ही ले लिया, ये इंडिया में लीगली इनवैलिड है। ठीक है, उसके बाद हम आते हैं प्रोफेशनल नेग्लिजेंस पे। तो प्रोफेशनल नेग्लिजेंस की ऑलरेडी एक 2 मिनट की वीडियो है चैनल पे, जिसमें इसके बारे में बताया गया है और डिफेंसेस के बारे में भी बताया गया है। ओके, देन ये प्रैक्टिकल वाले पार्ट में आता है मेडिकल सर्टिफिकेशन ऑफ कॉज ऑफ डेथ। सो दिस वॉज अबाउट द लॉज एंड एथिक्स। नेक्स्ट इज एस्फिक्सिया। एस्फिक्सिया क्या होता है, एब्सेंस ऑफ पल्स या पल्सलेसनेस। इसमें क्या आ रहा है, देर इज़ इंटरफेरेंस ऑफ रेस्पिरेशन।
विच रिजल्ट इन डिप्रीवेशन ऑफ ऑक्सीजन टू टिश्यू, जिससे कि जिसे हाइपोक्सिया बोलते हैं। तो क्लासिकल साइंस के आते हैं एस्फिक्सिया के, और तीन मतलब एक ट्रायड होता है। तो सबसे पहले है हमारा पेरिफेरल साइनोसिस। पेरिफेरल मतलब टिप ऑफ नोज, नोज पेड ईयर लोग पे मिलेगा। ये कब होता है, जब डीऑक्सी हीमोग्लोबिन 5% से ज़्यादा हो जाता है, 5 ग्राम परसेंट से ज़्यादा हो जाता है। देन वी हैव पेटिकियल हेमरेज, तो पिन पॉइंट हेमरेज होती है 2 मिलीमीटर से कम की, और अगर 2 mm से ज़्यादा हो तो उसे एक्मोइसिस बोलते हैं। इन पेटिकियल हेमरेजेस को टार्डियो स्पोर्ट्स या फिर बायार्ड स्पोर्ट्स भी बोलते हैं। टार्डियो स्पोर्ट्स मोस्टली कब बोलते हैं, अगर विसरल प्लूरा पे देखे जाते हैं। देन वी हैव विसरल कंजेशन। तो तीन चीज़ें हैं, पेरिफेरल साइनोसिस, पिन पॉइंट हेमरेजेस, पेटिकियल हेमरेजेस या फिर विसरल कंजेशन, और ये ऑब्सोलीट साइंस हैं। इसके अलावा इट देयर कैन बी राइट वेंट्रिकल के एनलार्जमेंट या फिर पोस्टमार्टम फ्लूडिटी ऑफ द ब्लड। तो क्लासिफिकेशन क्या है, 4 तरह का होता है। पहला हैंगिंग है, जिसमें बॉडी का सस्पेंशन हो रहा है और एक लाइगेचर भी है। देन स्ट्रेंगुलेशन है, जिसमें एयर पैसेज का कंस्ट्रिक्शन हो रहा है। देन सफोकेशन है, और देन ड्राउनिंग। तो नेक्स्ट हैंगिंग। हैंगिंग में क्या आता है, नेक की कंप्रेशन हो रही है और बॉडी की सस्पेंशन हो रही है। तो बेस्ड ऑन पोजीशन ऑफ नोट, ये टिपिकल हैंगिंग हो सकती है, एटिपिकल हो सकती है। टिपिकल में जो नोट है वो ऑसिपिटल रीजन में होगा, और एटिपिकल में वो और कहीं हो सकता है। देन इट कैन बी कंप्लीट या पार्शियल। कंप्लीट में पूरी बॉडी सस्पेंडेड होती है, पार्शियल में कुछ बॉडी का कोई पार्ट ग्राउंड पे टच करता है। देन वी हैव दिस कि मतलब क्या आता है कि स्ट्रक्चर इन नेक। तो अगर सिर्फ 2 kg का प्रेशर है तो जिस सिर्फ जुगुलर वेन कॉन्स्ट्रिक्ट होगी और वीनस कंजेशन की वजह से डेथ होगी। 5 kg से करोटेड आर्टरी भी हो जाएगी, सेरिब्रल एनीमिया स्कीमिया से डेथ होगी। 15 kg से ट्रेकिया कंस्ट्रिक्ट होकर एस्फिक्सिया से डेथ होगी। 25 to 30 kg से वर्टिब्रल आर्टरी कंस्ट्रिक्ट होगी। तो 2, 5, 15, 30 kg। उसके बाद है ऑटोप्सी फाइंडिंग। तो हैंगिंग में हम एंटीमोर्टम फाइंडिंग्स क्या आती है, अगर एंटीमोर्टम फाइंडिंग है तो एक्सटर्नली हमें हाइपोस्टेसिस मिलेगी, ऐसे ग्लव्स और चोकिंग पैटर्न में। फेस में कंजेशन हो सकती है, पेल हो सकता है, डिपेंडिंग ऑन वेन ऑक्लूड है या आर्टरी भी ऑक्लूडेड है। लाइगेचर मार्क दिख सकता है। उसके बाद ड्रिबलिंग ऑफ सलाइवा दिखता है एंटीमोर्टम में, और ला फेसेस सिंपथिक दिखता है, जिसमें कि आईलिड्स की ओपनिंग और प्यूपल की डायलेशन होती है। इंटरनली जो स्किन है वाइट ग्लिसनिंग होगी, हाई वर्ड बोन का फ्रैक्चर भी हो सकता है। साइमन्स ब्लीड दिखती है, जो होती है इंटरवर्टिबल ब्लीडिंग। तो इससे हमें पता चल सकता है कि एंटीमोर्टम है या पोस्टमार्टम है। फिर आता है एक्सीडेंटल हैंगिंग में सेक्सुअल एस्फिक्सिया, जिसे ऑटो इरोटिक एस्फिक्सिया भी बोलते हैं। मोस्टली सीन इन मेल्स। मेल्स जो है वो पार्शियली अपनी नेक को कॉन्स्ट्रिक्ट करते हैं, रिजल्टिंग इन पार्शियल एस्फिक्सिया। तो होता है क्या है, नेक ऑक्लूज, नेक कॉन्स्ट्रिक्शन से पार्शियल एस्फिक्सिया होता है, जो कि सेरिब्रल कैरोटिड आर्टरी कॉन्स्ट्रिक्ट होगी तो सेरिब्रल इस्कीमिया होगा, जिसकी वजह से इरोटिक हलूसिनेशन होगी, ऑर्गेजम होगा, एंड फिर वो रिलीज़ कर देते प्रेशर को। कई बार ये प्रेशर रिलीज़ नहीं हो पाता, तो उस केस में डेथ हो जाती है ड्यू टू एस्फिक्सिया। ओके, तो उसके बाद जो ये फाइंडिंग्स थी हमने पहले ही कर ली है। फिर आता है स्मोदरिंग। स्मोदरिंग क्या होता है, जब माउथ और नोस्ट्रल दोनों को ऑब्स्ट्रक्ट किया जाए किसी भी तरीके से, उसको स्मोदरिंग बोलते हैं। एक्सीडेंटल या होमिसाइडल हो सकती है। तो यही उसकी आगे मतलब होगी, MLI की एक्सीडेंटल हो भी हो सकती है और होमिसाइडल भी हो सकती है। नेक्स्ट वी हैव कैफे कोरोनरी। तो कैफे कोरोनरी मोस्टली रेस्टोरेंट्स में देखा जाता है, इसलिए इसको कैफे बोला जाता है, और ये मायोकार्डियल इन्फेक्शन को मिमिक करता है, तो कोरोनरी आ जाता है। मिसनोमर है, क्योंकि कार्डियक रिलेटेड कुछ नहीं है। एस्फिक्सिया होता है, ओबीस इंटॉक्सिकेटेड पर्सन डाई सडनली वाइल ईटिंग। तो जो फूड बोलस है वो डायरेक्टली एयरवे में जाके डेथ कॉज करता है। ओके, सो देन वी हैव बर्किंग।
तो बर्किंग क्या आता है, स्मोदरिंग प्लस ट्रोमेटिक एस्फिक्सिया। तो एक इंसान क्या करता है, मुंह और नाक बंद करता है और एक चेस्ट पे बैठ के ट्रोमेटिक एस्फिक्सिया करता है। नेक्स्ट वी हैव ड्राउनिंग। तो ड्राउनिंग कैन बी ड्राई ड्राउनिंग या फिर वेट ड्राउनिंग। ओके, तो ड्राउनिंग क्या होता है, रेस्पिरेटरी इम्पेयरमेंट होना ड्यू टू सबमर्जन और इमर्शन ऑफ अ विक्टिम। तो मोस्टली ये एक्सीडेंटल होता है। पैथोफिजियोलॉजी क्या है, ये ड्राई हो सकता है और वेट हो सकता है। वेट में ये फ्रेश वाटर हो सकता है या फिर सॉल्ट वाटर हो सकता है। तो ड्राई ड्राउनिंग क्या होती है कि जब एकदम से पानी एयरवे में आया तो रिफ्लेक्स वोकल कॉर्ड स्पाज़म होगा जिसकी वजह से एस्फिक्सिया और डेथ हो जाएगी। वेट ड्राउनिंग में क्या होता है, वाटर लंग में एंटर करता है अगर जो वॉल्यूम एस्पिरेट की गई वो 3 to 4 ml पर kg ऑफ बॉडी वेट है, मतलब कम है, तो एल्वियोलाई में जाएगी, सर्फेक्टेंट को वॉश अवे कर देगी, तो एल्वियोलर कोलैप्स हो जाएगा, तो VP रेशियो का मिसमैच होगा। तो इसकी वजह से सेरिब्रल हाइपोक्सिया होती है और डेथ हो जाता है। लेकिन अगर जो वॉल्यूम एस्पिरेटेड है वो 11 ml पर kg बॉडी वेट से ज़्यादा है तो डिपेंड करेगा कि फ्रेश वाटर है या सॉल्ट वाटर है। फ्रेश वाटर हाइपोटोनिक होता है, तो जब वो लंग्स में जाएगा और एल्वियोलाई को फिल करेगा तो वहाँ से वो पल्मोनरी कैपिलरीज में जाएगा। पल्मोनरी कैपिलरीज में जाके हीमोडाइल्यूशन कर देगा। हीमोडाइल्यूशन की वजह से RBC स्वेल होगा और हिमोलिसिस होगी। हिमोलिसिस के वजह से जो इंट्रासेल्युलर पोटाशियम है वो बाहर आ जाएगा, तो हाइपरकैलेमिया होगी और हाइपोनेट्रीमिया होगी डाइल्यूशन की वजह से। इन दोनों की वजह से कार्डियक अरिथमिया होगा और डेथ हो जाएगी विद इन 4 to 5 minutes। सोल्ट वाटर में क्या आता है, जब वो एल्वियोलाई में जाएगा तो वो उल्टा काम करेगा, वो पल्मोनरी कैपिलरी में जाने की बजाय फ्लूइड को एल्वियोलाई में खींचेगा जिसकी वजह से पल्मोनरी एडिमा होगा। पल्मोनरी एडिमा की वजह से रेस्पिरेटरी फेलियर और हीमो कॉन्सेंट्रेशन हो जाएगी और श्रिंकेज ऑफ RBC होगी। हीमो कॉन्सेंट्रेशन की वजह से सोडियम क्लोराइड, मैग्नीशियम और स्ट्रोंशियम ये सब कुछ बढ़ जाएगा। तो इसका फेटल पीरियड होता है 8 to 10 minutes, उससे डबल। देन वी हैव हाइड्रोक्यूशन। हाइड्रोक्यूशन को इमोशन सिंड्रोम या फिर वेगल इनिबिशन ऑफ हार्ट बोलते हैं। इसमें क्या आता है, जब जो कोल्ड वाटर है उसका टेम्परेचर विक्टिम के बॉडी टेम्परेचर से 5 degrees Celsius कम हो, तो जब कोल्ड वाटर स्किन के कांटेक्ट में आएगा तो स्किन रिसेप्टर स्टिमुलेट होंगे और क्या कर होगा, एक डायरेक्ट एपिगैस्ट्रिक ब्लो होगा। इन दोनों की वजह से वेगा स्टिमुलेट होगा विच विल लीड टू ब्रेडिकार्डिया एंड कार्डियक अरेस्ट। इस कार्डियक अरेस्ट को बोलते हैं वेगल इनिबिशन ऑफ हार्ट। तो क्योंकि इसमें वाटर लंग में नहीं जा रहा, इसको ड्राई ड्राउनिंग बोलते हैं। तो ये था हमारा ड्राउनिंग के बारे में। उसके बाद है ऑटोप्सी फाइंडिंग। तो स्पेसिफिक फाइंडिंग्स हम देखेंगे जो सिर्फ एंटीमार्टम ड्राउनिंग में आएगी। सो विल नोट डू द डिटेल क्योंकि ये सिर्फ रिविजन वीडियो है, तो विल जस्ट एनुमरेट। तो सबसे पहले कैडावरिक स्पाज़म, जिसमें कि पेशेंट के हैंड में हमें ग्रास क्लेंच दिखेगी। फिर नोस्ट्रिल में फ्रोथ होगी। तो फ्रोथ क्यों बनती है, क्योंकि जो रेस्पिरेटरी स्ट्रगल है वो चर्निंग इफेक्ट देता है जो म्यूकस सर्फेक्टेंट वाटर और एयर को मिक्स करके फ्रोथ बना देगा। इंटरनली लंग्स बड़े होंगे। तो क्या होता है कि जब हिस्टोपैथोलॉजिकली हम देखेंगे, एल्वियोलाई में डाइलेशन होगी और उसकी वॉल की थिनिंग और रप्चर होगा। इसको बोलते हैं एम्फिसीमा एक्वेजम। ये सिर्फ एंटीमार्टम ड्राउनिंग में होता है। फिर आता है इडीमा एक्वेजम, जिसमें क्या आता है कि जो अनकॉन्शियस पर्सन है अगर उसको ड्राउन कर दिया तो लंग्स में पैसे फिलिंग हो जाएगी वाटर की, तो उसमें इडीमा एक्वेजम बोलते हैं। उसके बाद है कि हमें सेकेंडरी ब्रोंकियोल्स तक मड और सैंड पार्टिकल दिखेंगे। एल्वियोलर कैपिलरी की रप्चर की वजह से पॉल्टॉस हेमरेज दिखती है। यूनियो साइन दिखता है जिसमें मिडल ईयर में हमें वाटर दिखता है। उसके अलावा इम्पोर्टेंट साइन है विल्डर साइन। तो जब हम गैस्ट्रिक कंटेंट को एक कंटेनर में रखते हैं तो 3 layer दिखते हैं, सबसे ऊपर फ्रोथ, फिर लिक्विड वाटर और फिर सॉलिड गैस्ट्रिक कंटेंट। तो इसको बोलते हैं हम विडलर साइन। ठीक है, नॉन स्पेसिफिक फाइंडिंग है जो एंटीमार्टम पोस्टमार्टम दोनों में दिखेगी, जिसमें आता है गूस फ्लैश या क्यूटिस इंसर्ना, वॉशरवुमन हैंड। और उस वॉशरवुमन हैंड में क्या होता है, पीलिंग ऑफ स्किन 2-3 दिन में होती है, तो हमें टाइम से डेथ पता चल जाता है। लैब इन्वेस्टिगेशन में इट्स इंपॉर्टेंट टू डू डाइएटम्स टेस्ट। डाइएटम क्या होता है, क्यूनिसेल्युलर एल्गी है जिसकी स्पीसीज, साइज, शेप सब कुछ अलग होता है।
दो तरह के होते हैं, ओलिगोहिलोफिलिक और पॉलीहिलोफिलिक। जो डाई एटम है इसकी आउटर वॉल सिलिका से बनी होती है जो कि एसिड और एल्कली रेजिस्टेंट होती है, और इसकी प्यूट्रीफेक्शन भी नहीं होती। तो जब कोई इंसान पानी में गिरता है तो वाटर के साथ ये डाई एटम भी एयरवे में जाते हैं, एल्वियोलाई से पल्मोनरी कैपिलरी से होते हुए सर्कुलेशन में जाएंगे। अगर वो पर्सन अलाइव है और हार्ट बीट कर रहा है तो डाई एटम पूरी बॉडी में चले जाएंगे, तो डाई एटम हमें हर जगह दिखेंगे। तो बेस्ट सैंपल क्या होता है, बोन मैरो, फीमर या स्टर्नम। इसके टेस्ट में क्या करते हैं, हम नाइट्रिक एसिड डालते हैं तो एसिड बोन मैरो को तोड़ देगा एक्सेप्ट डाई एटम्स, और डाई एटम्स को हम अंडर माइक्रोस्कोप देखते हैं। फिर है गेटलर टेस्ट। गेटलर टेस्ट में हम क्लोराइड की कॉन्सेंट्रेशन को कंपेयर करते हैं दोनों साइड ऑफ हार्ट चैम्बर पे। नॉर्मली इक्वल होनी चाहिए, लेकिन फ्रेश वाटर ड्राउनिंग में क्या होगा, देखो फ्रेश में आर आ रहा है तो राइट में ज़्यादा होगा, और सोल्ट में एल आ रहा है तो लेफ्ट में ज़्यादा होगा। अगर डिफरेंस 25 मिलीग्राम परसेंट से ज़्यादा है तो ही वो सिग्निफिकेंट माना जाता है। उसके बाद हम आते हैं थनाटोलॉजी पे। तो वो सबसे पहले ऑटोप्सी है, तो इस पर इतना कोई क्वेश्चन आता नहीं। फर्स्ट बॉडी कैविटी कौन से हम ओपन करते हैं, कॉमनली थोरेसिक कैविटी ओपन करते हैं। पॉइजनिंग के केस में क्रेनियल कैविटी ओपन करते हैं क्योंकि हमें स्मेल आ जाती है, जैसे साइनाइड पॉइजनिंग में ऑयल ऑफ बिटर आलमंड की स्मेल आती है। न्यूबॉर्न में एब्डोमिनल कैविटी को पहले ओपन करते हैं ताकि लंग्स का लेवल देख ले। एयर एम्बोलिज्म में पेरिकार्डियम, एस्फिक्सिया में हम लास्ट में नेक ओपन करते हैं, न्यूमोथोरेक्स में हम चेस्ट कैविटी ओपन करेंगे। उसके बाद हम आते हैं एक्ज्यूमेशन पे। एक्ज्यूमेशन क्या आता है, जो ऑलरेडी बरिड बॉडी है उसकी लोफुल डिगिंग करना। तो किस में की जाती है, इंश्योरेंस क्लेम में, इनहेरिटेंस क्लेम में, या फिर अगर किसी मर्डर केस को सुसाइड फीचर किया गया हो, इसमें सेकेंड ऑटोप्सी एक्ज्यूमेशन में नहीं आती लेकिन की जाती है। ऑथोराइजेशन मजिस्ट्रेट से लेनी होती है, किस एसोसिएटेड 176 CRPC अर्ली मॉर्निंग में की जाती है, ब्राइट डेलाइट में, कोई टाइम लिमिट नहीं है। मजिस्ट्रेट, पुलिस और डॉक्टर होना चाहिए, DPMO प्रेजेंट होना चाहिए। और हम क्या करेंगे, 500 ग्राम ऑफ सॉयल सैंपल को प्रिजर्व करते हैं, हर एक साइट से लेंगे, और साइट से थोड़ी दूर से कंट्रोल सॉयल सैंपल भी लेंगे। तो क्या होता है कि कई बार जो सोयल में अगर कोई मेटलिक पॉइजन है वो इम्बाइब कर जाता है, तो उसको बोलते हैं पोस्टमार्टम इम्बाइबिशन, जैसे कि आर्सेनिक। तो इसीलिए हमें बॉडी से भी सैंपल लेना और साथ के सोयल से भी सैंपल लेना ताकि हम कंपेयर कर सकें। नेक्स्ट वी हैव थनाटोलॉजी। तो थनाटोलॉजी स्टडी ऑफ डेथ। तो डेथ क्या होती है, डेथ की डेफिनेशन 46 IPC में दी गई है। इट इज़ इरिवर्सिबल सेसेशन ऑफ सर्कुलेशन, रेस्पिरेशन एंड ब्रेन डेथ एंड ब्रेन। और तो दो तरह के होते हैं, सोमैटिक या क्लिनिकल, और मॉलिक्यूलर या सेलुलर। सोमैटिक में ये तीन चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं जब हम क्लिनिकली डेड बोलते हैं इंसान को। मॉलिक्यूलर में क्या होता है, जिन सेल्स को कम ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट होती है वो कुछ टाइम तक जिंदा रहते हैं। तो जब सभी सेल्स मर जाते हैं उसको बोलते हैं सेलुलर या मॉलिक्यूलर डेथ। तो इन दो डेथ में जो टाइम डिफरेंस होता है उसको बोलते हैं सुप्रा वाइटल पीरियड, जिसमें हम कैडेवरिक ऑर्गन हार्वेस्टिंग कर सकते हैं। तो अगर हम इनके क्वाड्रिसेप्स मसल में इस टाइम पे टैप करेंगे तो एक नी जग आएगा जिसको बोलते हैं जेस्कोस फिनोमिना, और अगर प्यूपिल पे ड्रग्स लगाए तो प्यूपिलरी रिस्पॉन्स भी आ सकता है। तो इन्हीं तीन जो चीज़ें हैं इन्हीं का ट्रायंगल को बोलते हैं बिशप्स ट्रायंगल ऑफ लाइफ। तो उसके बाद है अपेरेंट डेथ, जिसे सस्पेंडेड एनिमेशन कहते हैं। तो इसमें पेशेंट डेड लगता है लेकिन डेड नहीं होता। तो इसमें क्या होता है, टेम्परेरी स्टॉपेज होती है लाइफ साइंस की, और BMR इतना कम होता है कि जो क्लिनिकल साइंस है वो डिटेक्टेबल नहीं होते, लेकिन CPR देने पर वो वापस आ सकता है। तो इसका निमोनिक है इन न्यू HDTV। तो आई से इयाट्रोजेनिक या इंड्यूस्ड, एन से न्यूबॉर्न, ई से इलेक्ट्रोक्यूशन, डब्ल्यू से वेस्टिंग डिजीज, एच से हीट स्ट्रोक या हाइपोथर्मिया, डी से ड्राउनिंग, टी से टाइफॉइड, वी से वॉलंटरी प्रैक्टिस, जैसे कि योगा। तो पोस्टमार्टम चेंजेस में हमें मेनली टाइमिंग याद रखनी है क्योंकि टाइम सेंस डेथ पे क्वेश्चन आता है। तो पहले हम मिनट से शुरू करेंगे। तो 15:31 तो हम टाइम को डबल कर रहे हैं। 15 मिनट्स पे एल्गर मॉर्टिस आता है,
30 मिनट पे लाइवर मॉर्टिस आता है, 1 आवर पे राइगर मॉर्टिस आता है। तो उसके बाद हम आर्स पे आएंगे तो 1 आवर पे कॉर्निया हेजी होता है, 2 आवर में इंट्राक्यूलर प्रेशर 0 जाता है, 3 आवर्स पे टेकेनियस स्क्लेरोटिक आता है। तो अगर आँख खुली रह गई तो स्क्लेरा पे डस्ट की डिपोजिशन हो जाती है इन शेप ऑफ अ ट्रायंगल, उसको टेकेनियस स्क्लेरोटिक बोलते हैं। 6 आवर्स पे कॉर्निया ओपेक हो जाता है, 8 आवर्स पे जो लाइवर मोल्टिस शुरू हुआ था आधे घंटे पे वो फिक्स हो जाता है, और 3 दिन में मार्बलिंग होती है। तो इसको हम बोलते हैं और टाइम सेंस चेक कैसे हमें करना है। अर्लियस्ट साइंस के साइन क्या होता है, ट्रैम टेक अपीयरेंस। तो जो रेटाइना है उसमें जब हम ब्लड वेसल देखेंगे तो वैसे ट्रैम ट्रैक अपीयरेंस की तरह ब्लड वेसल्स होती है। सो उसमें जो एल्गर मॉर्टिस है इसको पोस्टमार्टम कूलिंग भी बोलते हैं, सो वी वॉन्ट गो इन डिटेल। तो ये जो कूलिंग है तो पैटर्न क्या होता है, सिग्मोइड कर्व होता है, 3 फेज होते हैं। पहले में ग्रेजुअल डिक्रीज होता है कोल्ड टेम्परेचर का, 2nd में रैपिड डिक्रीज, और 3rd में फिर ग्रेजुअल डिक्रीज हो रहा है। तो रेट ऑफ फॉल ऑफ टेम्परेचर क्या होता है, अप्रॉक्सीमेटली 0.5 डिग्री सेल्सियस पर आर। और इसका उल्टा होता है पोस्टमार्टम कैलोरिसिटी। तो इसमें इनिशियली मतलब बॉडी 1-2 घंटे तक गर्म रहती है। तो किसमें दिखता है कि जिसमें मसल कॉन्ट्रेक्शन ज़्यादा हो, जैसे कि टेटनस, ट्रिकनस, पॉइजनिंग एक्सरसाइज, या फिर थर्मोरेगुलेशन डिफेक्टिव है जैसे कि हीट स्ट्रोक या पोन्टाइन हेमरेज या फिर सेप्टिसीमिया में। लाइवोमोटिस के नाम क्या क्या होता है, पीएम स्टेनिंग, पीएम हाइपोस्टेसिस, कैडावरिक लिविडिटी, पोस्टमार्टम लिविडिटी, या फिर विबिसिस या सजिलेशन। तो ये नाम हमें याद रखने हैं। तो इसमें स्टेनिंग हो जाती है डिपेंडेंट पार्ट्स में। तो उसके बाद क्या है, टाइमिंग हमने कर ली। राइगर मोर्टिस क्या होता है, कैडावरिक रिजिडिटी या फिर स्टिफनिंग। तो ये स्टिफनिंग क्यों होती है, क्योंकि एटीपी में डिक्रीज होता है, वॉलंटरी इनवॉलंटरी मसल दोनों में होता है। जो रूल है जो बताता है हमें, रूल को बोलते हैं निश्चंस रूल। तो निश्चंस रूल क्या कहता है कि प्रॉक्सिमो डिस्टल डिस्ट्रीब्यूशन होती है इन अपीयरेंस ऑफ हमारा रिजिडिटी, ठीक है। उसके बाद है फैक्टर्स है, तो एज होती है राइगर मोल्टिस 2 महीने के फीटस के कम में नहीं दिखता। फिर हमें सीज़न में दिखती है, सीज़न पे डिपेंड करती है, समर में जल्दी हो जाता है, विंटर में लेट होती है, बल्क ऑफ मसल पे भी डिपेंड करती है, ठीक है। देन वी हैव मार्बलिंग। तो मार्बलिंग में क्या होता है कि जो बैक्टीरिया है ये ब्लड वेसल में जाके हीमोग्लोबिन से कंबाइन करके, जो बैक्टीरिया पहले हाइड्रोजन सल्फाइड बनाएंगे वो हीमोग्लोबिन से कंबाइन करके सल्फ हीमोग्लोबिन बनाएगी, और वो वेसल्स में ग्रीनिश लीनियर ब्रांचिंग पैटर्न बनाएगी जिसे मार्बलिंग बोलते हैं। तो डिफरेंस हमने कर ही लिया था पहले। तो उसके बाद हम आते हैं एडिपोसीर में। तो एडिपोसीर को ग्रेव वैक्स या सपोनिफिकेशन बोलते हैं। तो इसमें क्या होता है, अगर जो बॉडी है वो किसी ह्यूमिड क्लाइमेट में थी तो क्या होगा कि जो फैट है बॉडी में वो कन्वर्ट होगा फैटी एसिड में। वो फैटी एसिड क्या होगा, कैल्शियम से कंबाइन करके एडिपोसीर बना देगा, जो कि एक सोप लाइक सब्सटेंस होता है। तो इसकी वजह से ये जो बॉडी है ये प्रिजर्व्ड रहती है। तो इसमें मेनली क्या आ रहा है, ये फैट की हाइड्रोलिसिस एंड हाइड्रोजिनेशन हो रही है, ठीक है। तो मोस्ट प्रीडोमिनेंट जो फैटी एसिड है वो क्या होता है, पाल्मिटिक एसिड। और जो स्मेल है, स्मेल कैसी आती है इसकी, अमोनिकल, ग्रीजी दिखती है, फ्रेश और ओल्ड वाली ग्रे वाइट ब्रिटल दिखती है। ममिफिकेशन में अगर बॉडी में ड्राई हॉट क्लाइमेट है तो बॉडी की डिहाइड्रेशन हो जाती है, जैसे कि 70% जो बॉडी वेट है वो ख़त्म हो जाता है। ये ऑर्डरलेस होती है, 3 महीने से 1 साल लग जाता है। और अगर इसे खुद करते हैं, मतलब सोल्ट वगैरह डाल के, सोल्ट और केमिकल डाल के, तो उसको बोलते हैं नैट्रोन।